नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम दिखाएंगे कुछ घरेलू उपाय जो आपको दिलाएंगे गले की खारश से राहत। सर्दी के लक्षण हर किसी में अलग अलग हो सकते हैं। सामान्य जुकाम में गले में खराश, नाक बहना, कंजेशन, खांसी, छींक, शरीर में हल्का दर्द या सिर दर्द और हल्का बुखार भी हो सकता है। मामूली सर्दी आमतौर पर नाक और गले के वायरल इन्फेक्शन से होती है। सर्दी लगने के दिनों में आप शरीर में कमजोरी भी महसूस कर सकते हैं, लेकिन कोई नुकसान नहीं होता। सर्दी का सबसे ज्यादा खतरा कम उम्र के बच्चों और वयस्कों में होता है। सर्दी होना में काफी सामान्य है और साल में 2 या 3 बार हो सकती है। जिन लोगों की इम्यूनिटी कमजोर होती है या जो लोग बार बार बाहर का खाना खाते हैं, उन्हें भी हल्की सर्दी होने का खतरा होता है। तो आइए हम जानते कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे जिनके चलते आप न केवल इन बीमारियों से निजात पा सकते, बल्कि आपको गले की खराश की समस्या का भी सामना नहीं करना पड़ेगा। सबसे अच्छा है पहला, काली मिर्च। काली मिर्च को ब्लैक पेपर भी कहते हैं। 1 कप पानी में 4 से 5 काली मिर्च एवं तुलसी की 5 पत्तियों को उबालकर काढ़ा बना ले और इस काढ़े को सुबह शाम पिए। ये रात को सोते समय पीने पर ज्यादा लाभकारी होगा। इसके अलावा भोजन में भी आप साधारण चीजें ही खाएं तो बेहतर होगा। काली मिर्च का दूसरा प्रयोग है गले की खराश के लिए। काली मिर्च को पीसकर घी के साथ चाटने से भी गले की खराश में लाभ होता है। तीसरा, काली मिर्च को 2 बादाम के साथ पीसकर सेवन करने से भी गले के रोग दूर होते हैं। अगला है सेब का सिरका यानी कि एप्पल साइडर विनेगर। गले में खराश होने पर गुनगुना पानी पिए। गुनगुना पानी से गरारा करने पर आपको गले के दर्द में आराम महसूस होता है। गुनगुने पानी में एप्पल साइडर विनेगर यानी कि सेब का सिरका डालकर गरारे करने से भी गले की खराश दूर होगी और गले का संक्रमण भी ठीक हो जाएगा। इसके लिए दोस्तों 200 ml पानी में 20 ml तक सेब का सिरका डालकर आप गरारे कर सकते हैं। इसके अलावा गुनगुने पानी में नमक डालकर भी गरारे करना एक अच्छा इलाज है। हल्दी। दोस्तों, सर्दियों से हम जानते हैं कि हल्दी वाला दूध जुकाम और बुखार में तो असरदार होता ही है, साथ ही इसे पीने से गले की खराश भी मिट जाती है। हल्दी वाले दूध में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं। यही वजह है कि खराश की वजह से होने वाले गले के दर्द में राहत रहती है। दूसरा, अदरक को पीसकर उसमें थोड़ी सी हल्दी डालकर दूध में उबाल ले। दूध तब तक उबाले जब तक हल्दी पक ना जाए। फिर इसे कप में लेकर चाय की चुस्कियां लेते हुए पिए। इससे गले के दर्द में काफी राहत मिलेगी। शहद असरदार। शहद कई गुणों से भरपूर होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं। गले की खराश से राहत पाने के लिए आप हल्के गुनगुने पानी में आधा नींबू निचोड़कर और 1 चम्मच शहद डालकर पी सकते हैं, या आप इसे दूध के साथ भी ले सकते हैं। पालक यानी कि स्पिनिच। पालक के पत्तों को पीसकर इसकी पट्टी बनाकर गले में बांधे और 15 से 20 मिनट तक इसे बांधे रखने के बाद खोल ले। इससे गले के दर्द में आपको आराम होगा। इसके अलावा धनिया के दानों को पीसकर उसका पाउडर बनाए और उसमें गुलाब जल मिलाकर गले पर लगाए। इससे भी आपको गले के दर्द में आराम मिलेगा। तो दोस्तों, आपको आज का हमारा ये वीडियो गले की खराश मिटाने के लिए कैसा लगा? आप अपने विचार कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।